अपर और मिडिल टॉपोस्फेयर की जो वेस्टर्न है उसमें लगभग 60 डिग्री ईस्ट और नॉर्थ ऑफ लाटीच्यूड ट्वेंटी फाइव डिग्री में ये सक्रिय है उसके साथ जुटे जो चक्रवात संचालन है ये लगभग जो उत्तर राजस्थान उसके आसपास इलाकों में लगभग समुद्र तल से एक दशमिक पाँच किलोमीटर ऊपर तक ये सक्रिय है उसके प्रभाव से जो तापमान का प्रभाव रहेगा और उसके साथ साथ एक फ्रेश वो जो पश्चिम विक्षोभ है वो खास करके वेस्टर्न हिमालय रीजन को अट्ठारह तारीख से प्रभावित करने का भी पूर्वानुमान जारी किया गया है और जिसके प्रभाव से तो तापमान का बात करेंगे जो न्यूनतम तापमान है लगभग वेस्टर्न हिमालय रीजन में अगले आने वाले दो दिन में ज़्यादा परिवर्तन का कोई संभावना नहीं है लेकिन दो दिन के बाद ये खास करके हिली रीजन में दो से तीन डिग्री तक टेम्परेचर फॉल होने का चांसेस है और खास करके जो प्लेन्स एरिया है उत्तर पश्चिम भाग देश का उत्तर पश्चिम भाग हिस्सा जो है उसमें आने वाले चार से पाँच दिन में तापमान में कोई परिवर्तन होने का चांसेस नहीं है और जो न्यूनतम तापमान है खास करके जो देश का मध्य भाग और पश्चिम भाग में आगे आने वाले चार से पाँच दिन में ये तापमान जो है तीन से पाँच डिग्री तक बढ़ोतरी में देखने को मिलने का संभावना है और न्यूनतम तापमान खास करके उड़ीसा पश्चिम बंग और हमारा जो है बिहार झारखंड जो पूर्वी पूर्वोत्तर राज्य है खास करके उसमें तापमान जो है दो से तीन डिग्री अगले आने वाले तीन दिन में बढ़ने का चांसेस है उसके बाद ज़्यादा परिवर्तन का चांसेस नहीं है उसको देखते हुए तापमान परिवर्तन और बाकी जो वेदर कंडीशन को देखते हुए आने वाले चौबीस घंटे में हम खास करके पंजाब और जो हिमाचल प्रदेश में हमारा जो है कोल्ड वेव टू तो सिवियर कोल्ड कंडीशन के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया उसके साथ साथ जो खास करके जम्मू कश्मीर राजस्थान हरियाणा और जो मध्य प्रदेश और ये सब इलाकों में हमारा शीतलहर के लिए येलो अलर्ट भी जारी किया गया है और भारी बारिश का पूर्वानुमान किया गया है खास करके तमिलनाडु और जो कोस्टल आंध्र प्रदेश इलाका और रॉयल्स में इसमें भारी बारिश का पूर्वानुमान जारी किया है आने वाले पाँच दिन में ठंडाष्टम लाइटनिंग के लिए भी येलो अलर्ट जारी किया गया है तमिलनाडु और हमारा कोस्टल आंध्र प्रदेश और ये सभी इलाकों में और साथ साथ जो दक्षिण भारत की तेलंगाना इलाका है उसमें शीतलहर का प्रभाव के लिए अगले चौबीस घंटे के लिए येलो अलर्ट भी जारी किया गया है